We have Shubh Vilas Govind Prabhu with us. Shubh Vilas Govind Prabhu is currently in Florida. I had shared some of his videos in the past. You may have, you know, watched some of you. So Prabhu is a very, very inspiring devotee. Currently, he is, you know, sharing Krishna consciousness in Florida. But wherever he goes, he has this habit of, you know, transforming people's life. Prabhuji has been to many places. He was in North, I think a few years ago, New York, Buffalo area, if I remember correctly. And I think we met for the first time in 2016 during book launch. And I heard from so many other devotees who were visiting from Toronto, from Canada, and from other places about Prabhuji's glories, that how he is, you know, so enthusiastic. So in Nectar of Instruction, as we have discussed before, the qualities of a devotee, utsaha nischaya dhairya tat tat karma pravartana sangityaka satutvritti shadbir bhaktir prasiddhati. कि ये सिक्स क्वालिटीज होनी चाहिए एक डिवोटी में, तभी उनकी भक्ति वो फ्लरिश करती है, बहुत अच्छे से स्प्रेड होती है. एंड प्रभु जी के अंदर वो सारी क्वालिटीज मिलती हैं. प्रभु जी का जो एंथुजियाज्म है, दैट इज सो ग्रेट. प्रभु जी इज वेरी एक्टिव ऑन द इंटरनेट. ही यू नो शेयर्स कृष्णा कॉन्शियसनेस इन अ वेरी नाइस वे. प्रभु जी इज वेरी हम्बल. ही टेक्स एसोसिएशन ऑफ devotees, senior devotees ke saath association jahan hota hai wo pahunch jate hain. He doesn't hesitate in, you know, in just doing whatever it takes to take service or devotee to take association or devotees. And he has a wonderful service attitude. He's always serving. He has the consistency, you know, of being able to do it every single day. Many of us, we may want to do something, hum उत्साहित हो जाते हैं कि चलो करते हैं, और फिर कुछ दिन में हमारा निकल जाती है हवा. वी आर नॉट एबल टू कंटिन्यू इट एवरी डे. बट प्रभु हैज बीन डूइंग भगवद गीता एवरी सिंगल डे. इनिशियली वाज डूइंग भगवद गीता एवरी सिंगल डे. नाउ ही इज डूइंग भागवतम एवरी सिंगल डे. एंड आई थिंक इट्स बीन गोइंग ऑन फॉर मेनी इयर्स. इफ आई एम नॉट रॉन्ग, प्रॉब्ली 6-7 इयर्स ही इज बीन डूइंग on a consistent basis, and we are very grateful. In spite of his busy schedule, he has today taken out time and he has, you know, joined us here. So Prabhu, very, very grateful to you. And Prabhu makes Krishna consciousness fun filled. You know, he has different ways, unique ways. You know, he's presented very nicely, and quiz in the form of quiz, stories, different things. So Prabhu, we are very, very grateful that you could join today. And I know all the devotees want to hear from you. So without wasting any more time, I'll, you know, let you speak. Hare Krishna, Vancha Kalpatarubhyascha Kripa Sindhubhyeva Cha Patitanam Pavanibhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha. So thank you so much, Abhiram Gopal Prabhu. You're like my elder brother, senior to me in every aspect, but beauty lies in the eyes of beholder. तो ये आपके अच्छे गुण हैं जो आप जिसमें अवगुण होते हुए भी अपने गुणों को ही हम औरों में देखते हैं. So thank you so much. I'll take that instruction as coming from Guru Maharaj and try to develop those qualities, and maybe one day so that Guru Maharaj can be pleased and Prabhupada can be pleased. So without taking much time, and I'm so grateful to all the devotees present. I don't know you personally, but His Grace Abhiram Gopal Prabhu and his good wife, they have been nurturing and helping. So you are in very nice hands, in very nice devotee hands. So who is selflessly trying to help you by giving the best thing in life, that is Krishna consciousness. दुर्लभो मानुषो देहो देहिनाम क्षण भंगुरै तत्रापि दुर्लभं मन्ये वैकुंठ प्रिय दर्शनः. दुर्लभ मानुषो देह, दिस ह्यूमन फॉर्म ऑफ लाइफ इज वेरी वेरी रेयर, बहुत बहुत दुर्लभ है. देहिनाम क्षण भंगुरै, और क्षण भर में भंग हो सकता है.
it can be destroyed at any moment. अभी हम देख ही रहे हैं society में क्या चल रहा है. So many people are dying every day, not because of just corona, but even otherwise also. तत्रापि दुर्लभम मन्नी, but the great sages explain कि उससे भी बहुत बहुत दुर्लभ क्या है. Human life प्राप्त करना दुर्लभ तो है ही, लेकिन उससे भी ज्यादा very very rare is to attain Vaikuntha Priya Darshana. To get the fortune of having association of devotees is very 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 rare. So you all have that fortune by having the association of Abhiram Gopal Prabhu and Srila Prabhupada's family. So thank you so much for coming today and giving your precious association tolerating me. So I'm so grateful. We will start with the Mangala Charan prayers to invoke auspiciousness. And the plan is today we will discuss Canto 7, Chapter 8, which is entitled Lord Narsingadev Slays the King of the Demons, that is Hiranyakashipu, text number 18. Right, Prabhu? Did I mention the right verse? Was that the announcement? Yes, Prabhu. Yes, Prabhu. Perfect. And then we will, of course, take some reflections. So we can share some thoughts, questions, if any. And then we can also, as per the plan, we will, the last 15, 20 minutes, we will do a Kahoot quiz for 6th and 7th chapter, which you all have already studied. ॐ ज्ञानतिमिरन्धस्य ज्ञानाञ्जनाशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः. श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूपा कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकं. वन्देऽहं श्रीगुरु श्रीयुतापदकमलं श्रीगुरुन् वैष्णवांश्च श्रीरूपं साग्रजातं सहगना रघुनाथान्वितं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजनासहितं कृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधाकृष्णपादान् सहगना ललिता श्रीविशाखान्वितंश्च. हे कृष्ण करुणा सिन्धु दीनबन्धु जगत्पतिः गोपेशा गोपिका कान्ता राधाकान्त नमस्तुते. तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिय. जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंद. नमो विष्णुपादाय कृष्ण पृष्ठाय भूतले श्रीमते भक्ति वेदांत स्वामिन इति नामिने. नमस्ते सरस्वती देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात देश तारिणी. जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंद. हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे. गुरुवे गौरचंद्राय राधिकाय तदालये कृष्णाय कृष्णभक्ताय तद्भक्ताय नमो नमः. मूकं करोति वाचालं पंगुं लंघ्यते गिरिं यत्कृपातमहं वन्दे श्रीगुरु दीनतारिणं परमानन्दमाधवं श्रीचैतन्यईश्वरम्. द वंडरफुल फॉर्म ऑफ लॉर्ड नरसिंहदेव. सो वी विल डिस्कस अबाउट दिस वंडरफुल फॉर्म टुडे एंड वी विल स्टडी वन वर्स फ्रॉम श्रीमद् भागवतम. And we will also have the Kahoot quiz, which you all will certainly like. आप सबको बहुत ही अच्छा लगेगा सुनकर, उसको एक learning experience भी होगा, enriching and enlightening. तो हिंदी इंग्लिश करके मिक्स बोलेंगे as per the request of Abhiram Gopal Prabhu. So one quick thing. If anybody is not able to understand Hindi, please let us know. Let Prabhuji know if there is anyone in the conference call who Prabhuji can speak in English, everybody's preference. Is there anybody in the conference call who would prefer English?
Who does not understand Hindi? Sorry. I think everybody. Hindi sab samajhte? Yes, Prabhu. Yes, Prabhu ji. Sab samajhte. Yes, Prabhu. Meri mata aayi hai, to ye katha main apni mata ke charan kamalon mein offer karna chahta hoon. क्योंकि हमेशा उनकी रिक्वेस्ट रहती है कि मैं उनको ज्यादा समय नहीं दे पाता हूँ. ये मेरी दुर्गति है और हिंदी में नहीं बोल पाता. तो भले ये स्लाइड्स इंग्लिश में हैं, लेकिन मेरी माता आई हैं जिन्होंने मुझे ये जीवन दिया है, तो मैं हिंदी में ही ज्यादा बोलूँगा ताकि उनको समझने में सरलता हो. आप सबके चरण कमलों में मैं सादर प्रणाम करता हूँ, जिससे आप मुझे अपने बेटा, भाई, मित्र, जिस भी संबंध से समझे, आप मुझे आशीर्वाद दीजिए कि अगले कुछ क्षणों के लिए गुरु और गौरांग के माध्यम के हाथों में माध्यम बनकर इस जीवा से जो शब्द निकले उससे सभी वैष्णवों को प्रसन्नता हो, हृदय में आनंद हो और हृदय का शुद्धिकरण हो. शृण्वताम श्रद्धया नित्यं गृणन्तश्च स्वचेष्टिताम कालीना नाति दीर्घेना भगवान विशते हृदि. शृण्वताम श्रद्धया नित्यं, जब हम श्रद्धा के साथ क्या करते हैं, श्रवण करते हैं. गृणन्तश्च स्वचेष्टिताम, और ग्रहण करते हैं बहुत बहुत गंभीरता के साथ. भक्ति बहुत गंभीरता का विषय है. कैजुअली लेंगे, मामूली साधारण, तो फिर हम साधारण ही बने रहेंगे. लेकिन हम सिंसेरिटी इसको ध्यान पूर्वक करेंगे. जपा में अटेंशन, भागवतम में अटेंशन, सेवा में अटेंशन, फोकस होके करेंगे और नित्यम करेंगे, तो क्या होगा? कालेना न अति दीर्घेना भगवान विशते हृदि. काल मीन्स समय, दीर्घ मीन्स लंबा, न अति दीर्घ, वेरी वेरी शॉर्ट, बहुत छोटे समय में क्या होगा, भगवान विशते हृदि. भगवान उस भक्त के, किस भक्त के, जो भक्त अपने, जो इस विषय को, भागवतम को बहुत सीरियसली लेगा, उसके हृदय में अवश्य भगवान आ जाएंगे. ये श्रीमद् भागवतम, क्योंकि भागवतम पढ़ने से पहले हमें कुछ उसके संबंध में, उसके महत्व को जरूर समझना चाहिए. क्योंकि कहते हैं इंग्लिश में, व्हेन द व्हाई इज स्ट्रांग देन द हाउ इज इजियर. कोई भी कारण हमें क्यों करना है, अगर ये स्ट्रांग होगा तो कैसे करना है ये आसान हो जाएगा. जैसे कई बार हमें इंटरनेशनल फ्लाइट्स पकड़नी होती हैं, वो ऑड समय पर होती हैं, रात के 3 बजे, तो सुबह के 3 बजे, मतलब घर से 1 बजे निकलना है, 2 बजे, मतलब एकदम ऑड टाइम पे होता है, 12 बजे, लेकिन सब पहुंच जाते हैं, 99% लोग पहुंच जाते हैं, मिस नहीं करते. क्यों? क्योंकि वाई स्ट्रांग है, क्यों करना है, वो स्ट्रांग है तो कैसे करना है वो राह अपने आप बन जाती है. वैसे ही अगर हम इस भागवतम के महत्व को समझेंगे, नष्ट प्रायेषु अभद्रेषु नित्यम भागवत सेवया. सारा अभद्र, भद्र मीन्स अच्छा, अभद्र मीन्स अमंगल, जो हमारे लिए अच्छा नहीं है वो क्या होगा, नष्ट हो जाएगा. नित्यम भागवत सेवया, भागवत का सेवा करने से, अर्थात बुक भागवतम, ग्रंथ भागवतम और व्यक्ति भागवतम, अर्थात श्री प्रभुपाद और उनके महान शिष्य, जब हम उनकी ध्यान पूर्वक भागवत की सेवा करेंगे और वैष्णवों की सेवा करेंगे तो क्या होगा, नष्ट प्रायेषु अभद्रेषु नित्यं भागवत, भगवती उत्तम श्लोके भक्तिर्भवति नैष्टिकी. अवश्य ही उस भक्त के शरीर में, उसके उसके अंदर भक्ति, भक्ति स्थापना होती है, धीरे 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 करके भक्ति की स्थापना होती है और सारा अभद्र चला जाता है. जो श्रीमद् भागवतम है, ये बहुत सुंदर वर्ष है जो स्क्रीन पे आ रहा है, परमानंद पाठाय प्रेमवर्षी अक्षराय ते सर्वदा सर्वसेव्याय श्री कृष्णाय नमस्तुते. श्रील सनातन गोस्वामी बोलते हैं ये वर्ड्स, ओ श्रीमद् भागवतम, हे श्रीमद् भागवतम, परम आनंद पाठाय, परम आनंद की प्राप्ति होती है किसको, जो इसको आनंद से पढ़ता है, जो इसको ध्यान पूर्वक पढ़ता है, पाठ करता है. प्रेम वर्षी अक्षरायते, जो इसके अक्षर हैं श्रीमद् भागवतम के, ये भगवान से अभिन्न है. जब भगवान अपने धाम में गए तो क्या दिया उन्होंने, श्रीमद् भागवतम. श्रीमद् भागवतम को सिर्फ घर में रखने से ही वो भगवान के अभिन्न है.
और उसका क्या कहना जो उसको रोज खोल के पढ़ेगा और उसका ध्यान पूर्वक श्रवण करेगा, उसको समझने का प्रयास करेगा, तो अवश्य ही भगवान क्या करते हैं, प्रेम वर्षी अक्षर, प्रेम की वर्षा करते हैं, लव ऑफ गॉड, प्रेम अपुमार्थो महान, जो पंचम पुरुषार्थ कहा जाता है, कृष्ण प्रेम। हम जब नाम अपराध की चर्चा करते हैं तब भी बोलते हैं द गोल ऑफ लाइफ इज कृष्ण प्रेम। तो ये भागवतम उसकी वर्षा कर रहा है। अब वर्षा में कौन नहाएगा? जो इसको ध्यान से पढ़ लेगा, जो इसको ध्यान से सुनेगा, ध्यान से पढ़ेगा और उसको अपने जीवन में अपनाने का प्रयास करेगा। कब? सर्वदा सर्व सेव्याय, हमेशा। कदा? सर्वदा सर्व सेव्याय। किसको? सिर्फ लेडीज को करना है या सिर्फ जेंट्स को करना है या सिर्फ 50 से ऊपर साल के करना? नहीं, सबको करना है। कौन? श्री कृष्णाय नमस्तुते, ऐसे भागवतम को मैं प्रणाम करता हूँ। वैसे तो बहुत बहुत सारे वर्सेस हैं, हम उस भागवतम की चर्चा को मतलब ये अलग ही टॉपिक है जिसपे हम 2-3 घंटा चर्चा कर सकते हैं, लेकिन ये जस्ट एक ब्रीफ एपेटाइजर है जिससे हम इसको इस श्लोक को ध्यान से पढ़ें और भागवतम को अपने जीवन में ध्यान से अपनाने का प्रयास करें। श्री प्रभुपाद क्या अपने तात्पर्य अपने पर्पट से हमें समझाने का प्रयास कर रहे हैं, उसको हम व्यक्तिगत रूप से गंभीरता से लेंगे तो भगवान बहुत जल्दी, नाति दीर्घी ना भगवान विशते हृदि। एक और जगह आता है कैंटो 1 में, वी नेवर टायर ऑफ हियरिंग द ट्रांसेंडेंटल पास्ट टाइम ऑफ सुप्रीम पर्सनैलिटी ऑफ गॉडहेड हु इज ग्लोरिफाइड बाय हिम्स एंड प्रेयर्स। ये सारे जो सेजेस हैं नेमी शरण्य के कह रहे हैं सुत गोस्वामी जी से, जिनका भगवान से संबंध बन गया है, उनको भगवान की कथा रुचि नाम गान में बहुत आनंद आता है। जैसे एक माता को अपने बच्चे की लीला सुनने में, उसको बोलने में बहुत आनंद आता है, क्यों? माता का बच्चे से संबंध है। एक प्रेमी को प्रेमिका से बात करने में, सुनने में, उसके साथ अलग अलग चीजें डिस्कस करने में बहुत आनंद आता है। 10 घंटा बीत जाता है, ऐसा लगता है कि अभी 2 मिनट बीता, क्यों? क्योंकि संबंध है। अब सोचो कि वो तो जो उसका प्रतिबिंब संबंध है, स्पिरिचुअल वर्ल्ड की रिफ्लेक्शन है मटेरियल वर्ल्ड, अब उस मटेरियल वर्ल्ड के जो छोटा सा संबंध है उसमें हम खो जाते हैं, तो उसका क्या होगा जिसने अपने वास्तविक पिता, अपने वास्तविक भगवान से संबंध प्राप्त कर लिया है, संबंध बना लिया है, वो तो हमेशा ही उनकी लीला में, उनके नाम रूप गुण में, उनकी समुद्र में गोते लगाते रहते हैं। तो हमें ही वैसा प्रयास करना है कि भगवान से जिसका संबंध होगा, संबंध बनाने का प्रयास करेंगे, और ये भागवतम, ये जो श्रवणम कीर्तनम जो प्रोसेस है जो प्रहलाद महाराज बता रहे हैं, इससे बढ़कर और कोई तरीका नहीं है भगवान से संबंध बनाने का। तो आज हम इस भूमिका के साथ श्रीमद् भागवतम के 7वें स्कंद 8वें चैप्टर लॉर्ड नरसिंहदेव स्लेज द किंग ऑफ डीमंस 18वें श्लोक पे चर्चा करेंगे। सा सत्वम एनम परितो विपश्यन् स्तंभस्य माध्यात् अनु निर्जिहानम् नायम् मृगो नापि नरो विचित्रम् अहो किम् एतान् मृगेन्द्र निर्मृगेन्द्र रूपम्। Translation and purport by His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada, Srila Prabhupada ki jai. While Hiranyakashipu looked at all around to find the source of the sound, that wonderful form of the Lord, which could not be ascertained to be either a man or a lion, emerged from the pillar. In amazement, Hiranyakashipu wondered, "What is this creature that is half man and half lion?" तो परपट पढ़ लेते हैं, छोटा सा ही है, ज्यादा बड़ा नहीं है परपट। A demon cannot calculate the unlimited potency of the Supreme Lord, as stated in the Vedas, parasya shaktir vividhai shruyate swabhaviki jnana bala kriya cha. The different potencies of the Lord are always working as an automatic exhibition of his knowledge. For a demon, it is certainly wonderful that the form of a lion and the form of a man can be united, since the demon has no experience of the inconceivable power of for which the Supreme Lord is called all powerful.
Humans cannot understand the omnipotence of the Lord. They simply compare the Lord to one of them. Avajananti mam muda manushim tanum ashritam. Mudas, rascals, think that Krishna is an ordinary human being who appears for the benefit of other human beings. Parambhavam ajananta, fools, rascals, and demons cannot realize the supreme potency of the Lord. But he can do anything and everything. Indeed, he can do whatever he likes. When Hiranyakashipu received benedictions from Lord Brahma, he thought that he was safe, since he received the benediction that he would not be killed either by any animal or by a human being. He never thought that an animal and a human being would be combined so that demons like him would be puzzled by such a form. This is the meaning of the Supreme Personality of Godhead's omnipotence. Hare Krishna. Gurave Gaurachandraya Radhikaya Tadalaye Krishnaya Krishna Bhaktaya Tad Bhaktaya Namo Namaha. So, फिर से हिंदी स्टार्ट करेंगे क्योंकि इस श्लोक में हिरण्यकश्यपु, अभी थोड़ा सा बैकग्राउंड दे दें कि उसने जैसे ही पिलर पे स्ट्राइक किया, उस खंबे पे स्ट्राइक किया, तो पहले तो बहुत जोर जोर से गर्जन होने लगा और सारे कांपने लगे, देवी देवता सब कांपने लगे। अब फाइनली, पहले सिर्फ साउंड था, अब साउंड के साथ क्या हुआ है, अब भगवान का रूप भी उनको दिख रहा है कि भाई ये तो कोई साधारण रूप नहीं है, ये रूप कैसा है, नर और सिंह। नाम यहाँ पे आया, विशेषण लिखा है विचित्रम, विचित्र, ऐसा अमेज हो गई, ऐसा अद्भुत रूप। भी हम रोज नरसिंह आरती करते हैं, उसमें बोलते हैं ना, तव कर कमल वरेणखाम अद्भुत श्रृंगम, ऐसा अद्भुत रूप, नर और हरि एक साथ, और भगवान नर और सिंह, ऐसा कभी किसी ने नहीं सोचा, कभी किसी ने नहीं देखा। इवन लक्ष्मी जी, आगे जाके हम सब पढ़ेंगे कि लक्ष्मी जी भी बोलती है, अरे ये कौन सा रूप, मैंने तो कभी नहीं देखा। वो एक अलग ही रसा है, शायद हमारे आचार्यगण बतलाते हैं, ये तो भगवान का इटर्नल यानी शाश्वत रूप है, लेकिन फिर भी लक्ष्मी जी भी ऐसा बोलती है। अब यहाँ पे दो प्रकार के लोग हैं, अब हमें इससे ये भी देखना है कि क्या हम इससे शिक्षाएं अपने जीवन में ले सकते हैं। जो देवता होते हैं, द्वौ भूतो सर्गो लोकेस्मिन, दो प्रकार के लोग हैं, भगवत गीता के भी 16वें अध्याय में आता है, डिवाइन और डिमोनियक। चैतन्य चरितामृत के भी आदि लीला में ये बहुत अच्छा श्लोक है, देवी आसुर एवच विष्णु भक्ता स्मृतो देवा आसुर तद विपरी यह, अर्थात विष्णु भक्ता, जो भगवान के भक्त होते हैं, जो उनका स्मरण करते हैं, वो क्या होते हैं, डिवाइन, अर्थात उनमें डिवाइन क्वालिटीज होती हैं, दैवी संपदा होती है। लेकिन जो उसके विपरीत होते हैं, जो भगवान का अर्थात श्रवण स्मरण नहीं करते, उनको क्या बोला गया है, असुर बोला गया है। तो असुर का मतलब ये नहीं कि उनके दो सींग होते हैं या उनका शरीर कुछ अजीब सा होता है, क्योंकि आजकल अब हमें देखना है कि हमारे अंदर क्या हिरण्यकश्यपु बैठा हुआ। हिरण्यकश्यपु को ये पूरी तरह असमंजस में आ गया, पूरी तरह वो कंफ्यूज हो गया, बेविल्डर हो गया कि भाई ये कैसा रूप आ गया भगवान का। उसने तो सारे वरदान लेके रखे थे ब्रह्मा जी से कि मेरे को कोई नर नहीं मार सकता, कोई जानवर नहीं मार सकता, क्योंकि उसके भाई को तो शुक्र रूप में भगवान ने मार दिया था, वराह देव ने हिरण्याक्ष को। तो उसने सारे पहले ही अपना जीवन बीमा करा के रखा था कि ये नहीं मार सकता, वो नहीं मार सकता, नर नहीं मार सकता, अस्त्र नहीं मार सकता, दिन में नहीं मरूंगा, रात में नहीं मरूंगा, इससे नहीं मरूंगा, ब्रह्मा जी के कोई भी उनके द्वारा उत्पन्न किसी भी चीज से नहीं मरूंगा। उसने सोचा अब तो भैया रिलैक्स, अब कोई मुझे कुछ नहीं कर सकता। यही प्रभुपाद जी बता रहे हैं, ही नेवर थॉट, ही थॉट ही इज सेफ। हम भी ऐसा सोचते हैं, मैं भी ऐसा सोचता, ओ मेरे पास तो बहुत अच्छी डिग्री है, मेरे पास तो मास्टर्स है RIT से, US का फेमस कॉलेज, मेरे को क्या हो सकता है। अरे मेरे पास तो अच्छा बैंक बैलेंस भी है, मेरे को क्या हो सकता है। अरे मेरे पास तो अच्छी हेल्थ भी है, मेरे को क्या हो सकता है। अरे मेरे पास तो अच्छी फैमिली भी है, मेरे को क्या हो सकता है। लेकिन एक छोटा सा कोरोना
सब कुछ मिट्टी में मिला देता है। इसलिए उदाहरण आता है कि जो जंगल का शेर होता है ना, वो शेर के ऊपर जो छोटी सी चिड़िया बैठ जाती है तो वो उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकता। तो ये सारे हमें देखना है कि हमारे अंदर का हिरण्यकश्यपु क्या है, क्योंकि पदम पदम यद विपदम, हम भूल जाते हैं, हम सोचते हैं हमें कुछ नहीं होगा, हम तो एक्सेप्शन है, हमारी तो हेल्थ भी अच्छी है, बैंक बैलेंस भी है, जॉब भी है, घर पे गाड़ी भी है और छत भी है, खाने की भी चिंता नहीं, सब कुछ है, अरे मैं ही भगवान हूं। भूल जाते हैं कि यही तो हिरण्यकश्यपु भी सोचता था। अरे हिरण्यकश्यपु का जो जो वेल्थ था, जो साम्राज्य था, तीनों लोकों में किसी के पास नहीं था, लेकिन वो अपनी वेल्थ का मिसयूज करता था, गलत उपयोग करता था। आगे जाके पिछले चैप्टर्स में लिखा है कि वो बेकारण बेकारण डेमीगॉड्स को उनको चेस्टाइज करता था। उसकी आंख पलक हिलाने से इंद्र चंद्र वरुण सब सूर्य देव सब जाके उसको दंडवत प्रणाम करते थे, हाथ में लाके, लो जी सर ये आपके लिए पानी, ये आमरस है ये लो पियो, ये गुलाब जामुन ये लो, ऐसे हाथ में ला ला के उसको चीजें देते थे, इतना उसका स्ट्रेंथ था। लेकिन भूल गया, जैसे कुंती महारानी कहती हैं कि जन्म ऐश्वर्य श्रुता श्री भी एदमाना मदा पुदा नैव अवहृति अविधातुम वही त्वाम अकिंचन गोचरम। जब हमारे पास ये सारी चीजें होती हैं या थोड़ी मात्रा में भी होती है, नरसिंह इस हिरण्य के पशु के पास तो बहुत मात्रा में थी, उससे ज्यादा किसी के पास वेल्थ नहीं थी, भगवान को छोड़ के, ब्रह्मा जी और शिवा को छोड़ के, क्योंकि सब कुछ उसने अपने कंट्रोल में कर लिया था। हमारे पास थोड़ी मात्रा में भी होती है, कुछ डिग्री पा ली, कुछ धन पा लिया, या जो भी भगवान का आशीर्वाद ही है, आते तो सब खाली हाथ हैं, जाते भी खाली हाथ हैं, लेकिन बीच में मैं मेरा के चक्कर में हम इतना फंस जाते हैं कि भगवान को भूल जाते हैं। तो यही हम ममेति, इसी को दूर करना ही अपनी राक्षसी हिरण्यकश्यपु जो अंदर बैठा है उसको दूर करना है। और भगवान अलग अलग प्लान्स भेजते हैं ताकि हम उसको दूर कर सकें। जो जो असुरी लोग होते हैं, जो यहाँ पे प्रभुपाद जी बोलते आ रहे अवजानंती माम मूढ़ा, वो भगवान को नहीं समझ पाते, उनको भगवान पे विश्वास नहीं होता कि अरे ये नरसिंह रूप ये कैसा रूप है, क्या ये तो ये स्पाइडरमैन बैटमैन ये तो सब लोगों ने देखे हैं, सोचते हैं ऐसा ही कुछ इन्होंने भी बना दिया होगा नरसिंह। नहीं, ये कोई बनाई हुई मनगणत, किसी की मन घटित कोई घटना नहीं है, ये बहुत प्रमाणिक भगवान का ये नित्य रूप है, इटर्नल फॉर्म है। तो हम इसको शास्त्रों से समझ सकते हैं, भक्तों के संग से समझ सकते हैं, और मैं कुछ पास्ट टाइम्स भी डिस्कस करेंगे हम कि कैसे भगवान नरसिंह देव रेसिप्रोकेट करते हैं अपने भक्तों के साथ, कैसे वो आए। प्रहलाद महाराज को पूर्ण विश्वास था, अब पिछले श्लोक में लिखा है भक्त को पूर्ण विश्वास होता है, डोंट वरी आई एम हियर। कभी भी हम मुसीबत में हो, कभी भी हर अवस्था में मुसीबत में हमें मन में अगर हम ध्यान पूर्वक चिंतन करें और भगवान के इन शब्दों को फील करें, भगवान कह रहे हैं मेरे प्रिय पुत्र या पुत्री, मेरे प्रिय बालक, तुम चिंता मत करो, मैं तुम्हारे साथ हमेशा हूँ। अगर हम मन में इसको दोहराएंगे तो कितनी हमें सिक्योरिटी फील होगी, यही सिक्योरिटी है हमारी, हमारा डिग्री, हमारा बैंक बैलेंस, फैमिली वगैरह, वो असली सिक्योरिटी नहीं है। गजेंद्र हाथियों का राजा, जब उसको मुसीबत आई तो क्या उसकी फैमिली उसको बचा पाई, क्या उसका बाहुबल उसको बचा पाया, क्या उसके और कोई उसको बचाने आया, कोई बचाने नहीं आया, सिर्फ भगवान ही बचा सकते हैं। वही हमारी असली सिक्योरिटी है, वही हमारे असली कर्ता धर्ता, वही हमारे प्राणनाथ हैं, वही हमारे असली परम पिता हैं, वही हमारे पति हैं, कृष्णा माता, कृष्णा पिता, कृष्णा प्राणधन। जिसने ये समझ लिया उसका जीवन हमेशा सफल रहेगा, वो किसी भी अवस्था में विचलित नहीं होगा। कठिनाइयां तो सबकी लाइफ में आई, लेकिन क्या प्रहलाद महाराज विचलित हुए? प्रहलाद महाराज को पूर्ण विश्वास था कि भगवान हमेशा उनके साथ है। भगवान और मारे कृष्णा राखे के, राखे कृष्णा मारे के, अगर भगवान मुझे चाहते हैं कि मेरा अंत हो जाए तो फिर मैं कौन हूं बचाने वाला, और अगर भगवान चाहते हैं कि मैं जीऊं तो फिर ये कौन होते हैं मारने वाले। अनेकों अनेकों तरीके से सर्व उपाय लगा दिए हिरण्यकश्यपु ने, जलाने का प्रयास, जहरीली गैसें दी उसको,
हाथियों के तले फेंकवा दिया, पहाड़ों से फेंकवा दिया, अलग अलग प्रकार से मारने का प्रयास किया, लेकिन जो बालक प्रहलाद था, जो कि भगवान का भक्त और जिसने माता के गर्भ से ही हजारों हजारों साल तक भागवतम सुनी, उस भक्त को क्या हो सकता है? उसको कुछ नहीं हो सकता, उसका कोई बाल भी बाका नहीं कर सकता। तो ये भक्त के लक्षण है। बेसिकली ये विश्वास को पैदा करना कि भगवान हमारे साथ। अगर हमारे को वो विश्वास नहीं है, अगर हमारे अंदर वो श्रद्धा नहीं है, तो बेशक हम तिलक लगा के, अंटी माला पहन के, धोती कुर्ता पहन के, हम जो अंदर के राक्षस को हमने खत्म नहीं किया। नरसिंह देव नहीं उस विश्वास कर पाया। कुंती महारानी कहती है, माया जवनी का छन्नम, माया के पर्दे से भगवान अपने को ढक देते हैं। अज्ञा अधोक्ष अव्ययम, ना लक्ष्य से मूढ़ दृशा नटो नाट्य धरो यथा। जैसे एक नाटक होता है तो उसमें हम पहचान नहीं पाते, वो ऐसा मेकअप करके आते हैं कि अरे ये तो वही है, सुशील है, अरे वो स्टेज पे नाटक कर रहा है, बाद में पता चलता है, क्योंकि ऐसे अपने मेकअप कर देते हैं, भगवान की पहचान नहीं पाते। तो ऐसा नरसिंह देव, नर और सिंह मेकअप करके आए कि भक्त लोग पहचान गए, लेकिन जिनकी आंखों में प्रेम नहीं है, प्रेमांज चुरित भक्ति विलोचनी न संतय सदैव हृदयेषु विलोकयन्ति यम श्याम सुंदर गुण अचिंत्य स्वरूपम गोविंदमादि पुरुषम तमहं भजामि। जिनकी आंखों में प्रेम का अंजन होता है, मस्करा लगाते, क्या बोलते हैं उसको, अंजन, सुरमा, प्रेम का सुरमा लगाते हैं, भक्ति रूपी प्रेम, भक्ति योग रूपी प्रेम, डिवोशनल सर्विस रूपी प्रेम का जो सुरमा लगा के रखते हैं, वो हमेशा भगवान को देखते हैं, उनकी आंखों से भगवान कभी भी ओछल नहीं होते। लेकिन जिन्होंने अपने मैं और अहंकार का सुरमा लगाया हुआ है, उसके सामने भी भरे भगवान खड़े होंगे तो वो कहेगा ये तो नाटक चल रहा है, जैसे दुर्योधन का था। दुर्योधन के सामने भगवान ने विराट रूप दिखाया, लेकिन दुर्योधन को नहीं दिखा, उसको तो दिखा रही, ये तो कोई छलिया है, ये तो साधारण ग्वाल बाल है, क्योंकि वो असत्संग करता था, शकुनी जैसे लोगों का, जो चीटिंग, शकुनी मीन्स चीटिंग, जो औरों को छल करना चाहते हैं, वो तो खुद अपना भी ना तो खुद अपना उद्धार करते हैं, औरों को भी। असत्संग त्याग यही वैष्णव आचार। अगर हम असत्संग में रहेंगे तो हमें भी लोग बाहर की दुनिया में, ऑफिस में जाओ, कोई नरसिंह देव के बारे में नहीं चर्चा करेगा, कोई भगवान के बारे में नहीं। ग्रोसरी खरीदने जाएं, कार, कहीं भी बाहर जाएं, भक्तों के समाज से बाहर जाएं, तो कोई हमें भगवान के बारे में नहीं बताएगा। भक्तों के समाज में ही, शुद्ध भक्तों के समाज में श्री प्रभुपाद जी के ग्रंथ यही हमें भगवान तक पहुंचाएंगे। इससे ही हमारा फेथ बढ़ेगा, इससे ही हमारा भक्ति के प्रति और रुचि बढ़ेगी, इससे ही हम अंदर के हिरण्यकश्यप रूपी राक्षस को निकाल पाएंगे। और यही ये वर्ष हमें बतला रहा है कि हिरण्यकश्यप नहीं समझ पाया, लेकिन प्रहलाद महाराज को तो पूर्ण विश्वास था। उन्होंने कहा है तुम्हारे भगवान, और बोला हर जगह है, बोले इस खंभे में है, बोले हाँ क्यों नहीं। उसने सोचा नहीं दोबारा कि अरे बोलूं कि नहीं बोलूं, अरे भगवान है कि नहीं, उसको पूर्ण विश्वास था। संतय सदैव हृदयेषु विलोकयन्ति, वो हर जगह, स्थावर जंगम ना देखी देखी तार मूर्ति, सर्वत्र हो इष्ट देव स्फूर्ति। वो कहते हैं स्थावर नहीं देखते, स्थावर मीन जो चलते नहीं है, जंगम जैसे पिलर हो गया, स्थावर जंगम मीन जो मूव करते हैं, जैसे कोई भी प्राणी, जानवर आदि। स्थावर जंगम ना देखी देखी तार मूर्ति, वो सिर्फ भगवान के इष्ट देव, अपने इष्ट देव प्रहलाद महाराज हमेशा अपने इष्ट देव नरसिंह देव को ही हर जगह देखते थे। जैसे गोपीज का भी एग्जाम्पल आता है, उनको तो बोला कि अरे ये पलक ब्रह्मा जी ने डिजाइनिंग में, मैन्युफैक्चरिंग में गड़बड़ कर दी, ये पलक दे दी कि उस सेकंड, उस पल के लिए भगवान, जो माइक्रो सेकंड, एक क्षण, एक सेकंड के भी बहुत छोटे भाग के लिए हम भगवान को हम ना देखें, ऐसा ये डिजाइन डिफेक्ट दे दी। तो वो भगवान ऐसे भक्तों की दृष्टि से कभी नहीं होते दूर, लेकिन जिसमें विश्वास नहीं है, श्रद्धा नहीं है, वो हमेशा भगवान को डाउट करते हैं कि ऐसा नहीं हो सकता, अरे ये कुछ ज्यादा ही बोल दिए, ये शास्त्र को ज्यादा ही बोल दिए, ऐसा कैसे भगवान कर सकते हैं। वो हमेशा डाउट करते हैं, भगवान को डाउट करते हैं, भक्ति को डाउट करते हैं। एंड फॉर अ डाउटिंग सोल, भगवद गीता में लिखा है, देर इज हैप्पीनेस नॉर इन दिस वर्ल्ड नॉर इन द नेक्स्ट। ना तो वो इस जीवन में खुश होंगे, ना तो वो बाद में खुश होंगे। तो इस श्लोक पे तो मुझे
ये बोलना था कि किसी और फिर मैं कुछ स्टोरीज चर्चा करना चाहता हूँ। अब बात आती है कि भाई ये तो हिस्टोरिकल पॉइंट ऑफ इतिहासिक हो गया, अब कुछ कॉन्टेम्प्रेरी चीजें भी हैं, तो कौन कौन डिवोटी सुनना चाहते हैं कुछ कॉन्टेम्प्रेरी, मतलब आजकल के समय में कैसे नरसिंह देव आदान प्रदान करते हैं। कोई है इंटरेस्टेड सुनने के लिए कि कैसे अपने भक्तों से नरसिंह देव आदान प्रदान करते हैं? क्योंकि थैंक यू, आप सबका इतना उत्साह है जिससे मेरा उत्साह बढ़ता है, थैंक यू। तो ये मैं आपसे चार स्टोरीज डिस्कस करूंगा, देखते हैं टाइम कितना अलाउ करता है। तो श्री मायापुर धाम में जो नरसिंह देव का रूप है, इसके पीछे तो बहुत लंबी कहानी है, लेकिन उनको बोल रहे थे जो शिल्पकार की भाई ये मूर्ति तो मत बनवाओ, ये बनाओगे तो सब तहस नहस हो जाएगा, उगेंद्र सिंह का फॉर्म ये कोई साधारण रूप नहीं है। लेकिन जो हमारे नरसिंह देव है मायापुर में, क्योंकि मायापुर क्या है, औदार्य धाम, मर्सी, मर्सी का धाम है, इसलिए नरसिंह देव भी वहां चैतन्य महाप्रभु का रूप ले लेते हैं, तो इसलिए उनको मर्सीफुल लॉर्ड नरसिंह देव बोलते हैं। तो अब मैं आपको स्टोरीज बताता हूँ, इतनी सारी स्टोरीज हैं और पूरी बुक है इसके पीछे, तो द पास्ट टाइम्स ऑफ लॉर्ड नरसिंह देव इन मायापुर, कि कैसे वो अपने भक्तों के साथ आदान, भक्तों क्या नॉन डिवोटीज के साथ भी आदान प्रदान कितनी बार किया उन्होंने। तो चलिए इससे चर्चा करते हैं। एक बार एक कपल आया, उनकी माता आई एक्चुअली, तो नरसिंह देव को बहुत ध्यान से वो पूजा उनकी चल रही थी मायापुर में, आप में से काफी डिवोटीज गए होंगे, तो उनकी एक माता खड़ी थी और बहुत सारे रोज हजारों लोग आते हैं दर्शन करने, बड़ा मंदिर है, तो वो बहुत ध्यान से नरसिंह देव की प्रार्थना कर रही थी, उनको उनको से हाथ जोड़कर, और नरसिंह देव के हाथ से फूल गिर गया। तो पुजारी ने पूछा कि भाई आप में से कोई लगता है जो जो वहाँ पे जो 15-20-40 डिवोटीज से पूछा कि कोई आप में से बहुत सिंसियरली क्या नरसिंह देव की प्रार्थना कर रहे थे और क्या कुछ उनसे मांग रहे थे? तो ये माता बोली भाई हाँ, मैं ऐसे ऐसे करके मांग रही थी। उन्होंने कहा मेरी पुत्री को 5 साल हो गए उनको शादी को, लेकिन उनकी कोई संतान नहीं हुई, तो मैं अपनी पुत्री के लिए संतान मांग रही थी नरसिंह देव से, मैंने सुना है बहुत कृपालु है, तो मैंने मांगी। और ये 10-15 साल पुरानी स्टोरी है अपने मायापुर इस्कॉन टेम्पल की, कोई मैं आपको सत्युग की कहानी नहीं बता रहा, ये मायापुर इस्कॉन टेम्पल की सारी स्टोरीज हैं। तो फिर उन्होंने, पुजारी ने कहा ओके आप ये फूल लीजिए, नरसिंह देव ने आपके लिए दिया है, इसको पानी में इसे वॉश करके जो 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 महाजल है वो अपने बच्चों को पिलाओ, बस इतना बोल के उन्होंने वो चले गए। 1 साल बाद आते हैं, पूरी फैमिली आती है, वो मदर, उनकी डॉटर, उनके सन इन लॉ और उनका जो ग्रैंड चाइल्ड, तो सारे मिल के आते हैं और फिर उस पुजारी से मिलते हैं कि आपने हमें पहचाना कि हम वही हैं जो आपने हमें 1 साल पहले फूल दिया था और मेरी पुत्री को 5 साल से बच्चा नहीं हो रहा था, लेकिन आपने ये जो फूल दिया और नरसिंह देव की कृपा से इनको बच्चा हो गया। तो नरसिंह देव हर रूप से हेल्प करते हैं, रेसिप्रोकेट करते हैं। एक और स्टोरी बताता हूँ, आपको मालूम है 2008 में बॉम्बे में टेररिस्ट अटैक्स हुए थे, ताज होटल और काफ़ी सारे स्टेशंस, रेलवे स्टेशंस वगैरह पे काफ़ी बड़ा इंसिडेंट था। तो एंटी टेररिस्ट स्क्वाड नाम के एक जो जो फाइटिंग करते हैं ये लोग एंटी टेररिस्ट लोगों से, टेररिस्ट लोगों से, तो वहाँ पे एक डिवोटी थे उस ग्रुप में, तो वो ये इंसिडेंट बता रहे हैं, और वो भी मतलब नए डिवोटी से, ऐसे वो दीक्षित भी नहीं थे, उनको तो नरसिंह आरती पूरा याद भी नहीं था, बट उनको अच्छा लगता था, उन्होंने फोन पे ना अपने रिकॉर्ड कर लिया था, तो फोन पे रिकॉर्ड किया था 26/11 अप्रॉक्सीमेटली नवंबर, एंड ऑफ नवंबर की बात है, तो टेररिस्ट वगैरह अंदर थे और ये ग्रुप अंदर गया और बता रहे पूरा धुआं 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 करके कुछ नहीं किसी को दिख रहा, क्या इधर क्या उधर, कहाँ लेफ्ट राइट, किसी को कुछ समझ नहीं आ रहा था कहाँ जाए कहाँ ना जाए, और गोलियां चल रही हैं, मतलब बहुत सारे, वो बहुत मेजर इंसिडेंट था इंडिया के लिए, सब जगह से गोलियां चल रही हैं। अब इस बंदे को, ये जो डिवोटी हैं एंटी टेररिस्ट स्क्वाड में, कुछ समझ नहीं आ रहा भाई क्या करे,
कुछ समझ तो करने का तो तब मौका मिलेगा जब कुछ दिखेगा, बोल रहे थे कि मतलब एक फीट दूर क्या है वो भी नहीं दिख रहा, इतना धुआं। तो उन्होंने बोला कि नरसिंह आरती अपने फोन में somehow चलाई और बस अब क्या कर सकते हैं, मारे कृष्णा राखे के राखे कृष्णा मार, जब कुछ दिख ही नहीं रहा तो क्या करें क्या ना करें, गोलियां चल रही हैं चल रही हैं चल रही हैं। और जब जब थोड़ा शांति हुई, जब धुआं थोड़ा साइड हुआ और गोलियों की आवाज कम हुई, तो उन्होंने देखा कि काफी लोग उनके आसपास मर गए थे, उन्होंने शरीर त्याग दिया था बिकॉज ऑफ टेररिस्ट लोगों की गोलियों से। लेकिन एक बहुत बड़ा पिलर था, एक बहुत बड़ा पिलर था और उस पिलर में कम से कम 500 बुलेट्स, 500 गोलियां उस पिलर ने खा ली थी और ये व्यक्ति को खरोंच भी नहीं आई। तो नरसिंह देव जैसे पिलर फाड़ के, पिलर को चीर के प्रहलाद महाराज को बचाने के लिए आए, वैसे ही नरसिंह देव इस पिलर रूपी फॉर्म में अपने भक्त को बचाने के लिए आए। अब जो अश्रद्धा वाले लोग होते हैं उनको ये सारी फिक्टिशियस लगती है, बट ये सारी फिक्टिशियस नहीं है, इसके पीछे पूरी बुक है, ये कोई काल्पनिक मनगठित घटनाएं नहीं है। लेकिन यही बात है, जिसको श्रद्धा होगी, जो श्रद्धा के साथ इसको समझेगा, ग्रहण करेगा, उसको अपनी लाइफ में नरसिंह देव फील होते हुए दिखेंगे रोज। लेकिन जो इसको काल्पनिक समझ के आए, तो हैरी पॉटर और सिंड्रेला जैसी स्टोरीज हैं, ये ऐसा कुछ नहीं है। जो भी मैं बोल रहा हूँ अपने मन गठित ढंग से नहीं बोल रहा, गुरु साधु शास्त्र एकदम प्रमाण के सहित हैं, बुक्स हैं, शास्त्र हैं, सब कुछ है। आपको चाहिए हो तो आप बुक खरीद सकते हैं, ये नरसिंह द पास्ट टाइम्स ऑफ लॉर्ड नरसिंह देव इन मायापुर, जिसके लिए पंकज आंगरी प्रभु और जननीवास प्रभु जो नैष्ठिक ब्रह्मचारी हैं, पिछले 50 सालों से लगभग भगवान नरसिंह देव की सेवा कर रहे हैं मायापुर में, वेस्टर्न बॉडी होते हुए भी मायापुर में बहुत कठिनाइयों का सामना करते हुए भी उन्होंने कभी मायापुर नहीं छोड़ा। ये उनकी श्रद्धा है श्री राधा माधव और नरसिंह देव के प्रति। तो ये उनके द्वारा ये लेक्चर्स में उन्होंने शेयर की है सारी स्टोरी। एक और स्टोरी बताता हूँ, ये स्टोरी अब मैं डेट और टाइम भी रेफरेंस भी दे रहा हूँ। ये दीपक मेहता, दीपक गुप्ता जी नाम के एक व्यक्ति, भक्ति शास्त्री कोर्स होता है जो आध्यात्मिक स्टडीज करना चाहते हैं, 10 दिसंबर 2006 की बात है, ये भक्ति शास्त्री करने ये मायापुर गए। मायापुर गए तो somehow इनके पेरेंट्स इतने सपोर्टिव नहीं थे, बट somehow बोला चलो 10 दिन की बात है, 15 दिन की बात है, या कुछ 2-3 हफ्ते की बात है, हुआ ठीक है, somehow इनको परमिशन मिल गई बहुत ही मुश्किल से। लेकिन भगवान का ऐसा अरेंजमेंट हुआ कि इनको वहां जाते ही ना चिकन पॉक्स हो गया, इनको चिकन पॉक्स हो गया। तो अब चिकन पॉक्स कंटेजियस है, फैलता है, तो अब इनको बोल दिया कि भाई आप अब ना तो आप वापस जा सकते हो, ना अब आप यहीं पे अपने जो रूम में हैं वहीं पे बैठ के अपना रेस्ट करो, अपना डाइट लो और अपना माला करो, आप मंदिर भी मत आओ ज़्यादा। और भक्ति शास्त्री मतलब अनेकों अनेकों उनको सन्यासी सीनियर वैष्णवों का संग मिलता, सुनने को मिलता, कोई अपना भक्ति में प्रगति होती, तो बहुत दुखी होने लग गए कि अरे मैं कितना पापी हूँ, मैं कितना अवगुण भरे हुए हैं, मैं इतनी दूर से इतनी कठिनाई के साथ यहाँ आया और यहाँ मेरे पास अब इतनी भी शक्ति नहीं है कि मैं मंदिर जा सकूँ, मायापुर में होते हुए भी मैं राधा माधव के दर्शन नहीं कर सकता, मैं कितना पापी हूँ। somehow बहुत दुखी हो रहे थे, 2-3 दिन ऐसे बीत गए बहुत दुखी हो रहे थे। और चिकन पॉक्स मतलब 1-2 दिन में तो ठीक नहीं होता, इनको 3 हफ्ते का क्वारंटाइन बोल दिया कि 3 हफ्ते आप अपने रूम में ही रहिए। somehow ये गए राधा माधव के पास, फिर नरसिंह देव के पास, उनके पास जाके रोने लगे कि भगवान प्लीज मेरी हेल्प करो, देखो मैं इतनी दूर से अपने माता पिता से इतनी कठिनाई से परमिशन लेकर आया, इतना मुझे यहाँ पे एनर्जी एकदम जीरो हो गया है, इतना मुझे ये बीमारी भी हो गया है, अब मैं क्या करूँ, मेरे को समझ नहीं आ रहा मैं क्या करूँ, मेरे को वैष्णवों का संग भी नहीं मिल रहा, भगवान के दर्शन भी नहीं मिल रहा, बहुत ही हृदय से याचना करने लगे। जो हृदय से याचना, कृष्णा तुम्हारा हना यदि बोले एक बार, बाया होते बंध कृष्ण तारे करो पार। अगर हम हृदय से याचना करेंगे, अगर पूरी तरह बेबस, त्वाम अकिंचन गोचरम, भगवान मैं अपने आप को बहुत महान समझता हूँ लेकिन मैं बहुत पतित हूँ, मेरे में इतने अवगुण भरे हुए हैं, मेरे में कोई योग्यता नहीं है भक्ति की, हम हृदय से याचना करेंगे, भगवान के सामने रोएंगे, भगवान के सामने गिड़गिड़ाएंगे, भगवान प्लीज मुझे स्वीकार करो, प्लीज अपनी करुणा का मुझे भी पात्र बनाओ,
कि मुझे भी प्रेमा भक्ति प्राप्त हो, मुझे भी भगवान के नाम रूप गुण में लीला में और सुनने में ध्यान से जप करने में रुचि मेरी बढ़े। अगर हम ऐसी याचना करेंगे तो भगवान बहुत जल्दी हम उसको रेसिप्रोकेट करेंगे। नरसिंह देव की जो वहाँ पे ना लाइन लगती है, अगर आप गए हो तो उनके सर पे भगवान के चरणामृत होते हैं, तो लाइन में ये भी लग गए। इनको मना किया था मत जाना लाइन, बट समहाउ लग गए। और जैसे पुजारी ने देखा कि भाई इसको तो चिकन पॉक्स है, उसको भी बहुत दया आई, उसने स्पेशल थोड़ा और उसको भगवान की तुलसी भगवान का महाप्रसाद दिया और सिक्योरिटी को बोला भाई इसको लेके जाओ, इसकी वजह से औरों को भी प्रॉब्लम हो सकती है। तो फिर पता चल गया, अब चिकन पॉक्स जैसी बीमारी छुपा तो नहीं सकते, पता चल गया, अब इनको फिर से निकाल दिया। अब गए, अब रूम पे क्या करते, गए वहां पर और लेट गए। फिर नेक्स्ट दिन जब ये उठे, सुबह 3 बजे उठे, इतना शरीर में शक्ति, इतना एनर्जी, और चिकन पॉक्स का एक दाना भी नहीं शरीर पे पूरे। तो फिर इनको भगवान की नरसिंह देव, फिर से इन्होंने अपना भक्ति शास्त्र और सब कुछ, इतना प्रसन्न कि नरसिंह देव ने अपना पूरा तरह से जैसे प्रहलाद महाराज के सिर पे हाथ रखा था और बोला था कि तुम्हारे सारे, उनमें तो कोई अवगुण थे ही नहीं, कोई भी भौतिक इच्छाएं थी नहीं, लेकिन अगर भगवान का हाथ किसी पे पड़ जाए और श्रद्धा से उसको वो स्वीकार कर ले तो उसके सारे अवगुण, सारी बीमारियां, सब अभद्र नष्ट प्रायेषु अभद्रेषु नित्यम भागवत सेवया। ये लास्ट स्टोरी है, 5 साल की साउथ अफ्रीका की बात है, 10 साल पुरानी लगभग साउथ अफ्रीका की बात है। और ये एक 5 साल की बच्ची जिसको नरसिंह देव बहुत पसंद थे बचपन से ही, बचपन बच्चों को सॉफ्ट टॉयज कुछ देते हैं माता पिता, अच्छी बात है, बच्चों को खिलौने भी हमें भगवान से संबंधित देने चाहिए। जगन्नाथ जी इस्कॉन में बहुत सारे डिवोटीज बनाते हैं, इजिली अवेलेबल हैं, इस प्रकार के खिलौने बच्चों को देने चाहिए। ये मोबाइल फोन और ये सारी चीज़ें अच्छी नहीं है, एटलीस्ट छोटे बच्चों के लिए तो खासकर। तो 5 साल की बिटिया को ये इन्होंने अपने माता पिता ने नरसिंह देव सॉफ्ट टॉय दिए, उनको बहुत अच्छे लगते थे वो, भगवान नरसिंह देव से उनका इतना प्रेम, बस हमेशा नरसिंह देव को अपने साथ रखती थी, खिलाती सुलाती पिलाती सब, नरसिंह देव उसके प्राण धन थे। एक दिन बच्चों के साथ वो और बच्चों के साथ बाहर बॉल से खेल रही थी और खेलते खेलते बॉल चली गई दूसरी तरफ रोड के, और जैसे ही रोड की तरफ बॉल को लेने के लिए भागी बाहर और बहुत स्पीड से ट्रक आ रहा था, बड़ा ट्रक स्पीड से आ रहा था, बैंग करके उस बच्ची से लगा। और ये दृश्य उसके पिताजी फर्स्ट फ्लोर से देख रहे थे, वो तो वहीं से छलांग मारे, उनके पैर भी में काफी फ्रैक्चर आ गए। क्या दृश्य होगा जो उस पिता का, जो अपनी बिटिया और 5 साल की बच्ची को देखते हैं कि अरे इतने बड़े ट्रक से उसको ठोकर हो गई। और ये दृश्य और लोगों ने भी देखा, नेबर्स ने भी देखा, एक पुलिस की गाड़ी बहुत ही पास ही थी उसने भी देखा। अब समहाउ इसको हॉस्पिटल लेके गए, पहले तो यही समझ नहीं आ रहा था कि जीवित है या मृत हो गई, समहाउ इसको हॉस्पिटल लेके गए और वहां पे बेहोश थी बच्ची, तो बेहोश थी और पूरे बॉडी के एक्सरे हुए, हर पार्ट के कितने फ्रैक्चर, कितना स्पाइन में क्या प्रॉब्लम आया, हर जगह सब पार्ट के एक्सरे हुए। और डॉक्टर्स ने कहा, एक्सरे जब रिपोर्ट देखी तो अपने ना नर्स पे डांटने लगे, अरे क्या ये तो रिपोर्ट लेके, इतना सीरियस केस है, ट्रक से एक्सीडेंट हुआ, कोई साइकिल ने नहीं टच किया उसको, ट्रक वाले ने मार दिया उसको, और तुम ये रिपोर्ट दिखा रहे हो तो उसमें एक भी फ्रैक्चर का निशान नहीं, एक भी कोई माइनर फ्रैक्चर भी नहीं। और थोड़े ही समय बाद उस बच्ची को भी होश आ गया और फिर उसने क्या बताया कि जैसे ही ट्रक के एकदम आमने सामने थी बॉल, और जैसे उसने कहा नरसिंह देव मुझे बचाओ, और वहां पे नरसिंह देव ऐसे पकड़ के उस बच्ची को उठाया और साइड पे कर दिया और वो बेहोश हो गई। आज बोलते हैं उसके शरीर पे, कंधों पे नरसिंह देव के नाखूनों के निशान पड़ गए थे। और ये दृश्य वहां साउथ अफ्रीका की जब मीडिया में गया, सब जगह टीवी चैनल सब जगह गया, और बहुत सारे लोग ये दृश्य की कोई मतलब फेरी टेल नहीं है, किसी को ये कोई स्पेकुलेटिव स्टोरीज नहीं है, ये रियल स्टोरीज है। बहुत सारे लोग भक्त बन गए, वो डॉक्टर और नर्स भी भक्त बन गए, और बाद में उनका भी दीक्षा हुआ, उनके पिताजी का भी दीक्षा हुआ, और एक सन्यासी इस्कॉन के सन्यासी, उन्होंने जब ये सुना तो उन्होंने कहा ये कोई साधारण नहीं है, कोई साधारण ये बच्ची नहीं है। उन्होंने पूछा इसको क्या अच्छा लगता है, उन्होंने कहा इसको स्वीट्स अच्छी लगती है, तो उनके लिए बहुत सारी स्वीट्स बनाई, बच्ची ने खाई और चली गई, उस सन्यासी ने उस 5 साल की बच्ची का महाप्रसाद लिया।
वैष्णवेर पदधूलि वैष्णवेर जल वैष्णवेर अवशिष्ट तीनो महाबल। तो ये नरसिंह जी की कथाएं हैं। अब जितना जिसका फेथ होगा, जितनी जिसकी श्रद्धा होगी, उस हिसाब से वो उसको ग्रहण कर लेगा, उतनी उसकी भक्ति आगे बढ़ती जाएगी। अब बोले भाई हम अपना कैसा फेथ बढ़ाएं, हम भी चाहते हैं कि हमारा ऐसा श्रद्धा हो, हम भी ऐसा फेथ अपना बढ़ाएं, हम अपनी श्रद्धा को दृढ़ करें। अभी हमारी क्या अधोश्रद्धा है, कोमल श्रद्धा है, कोई कुछ उल्टा बोलता है तो हमारा उस तरफ मन भागता है। तो श्रद्धा को बढ़ाने का एक बहुत अच्छा तरीका है श्रीमद् भागवतम में दिया है। सताम प्रसंगे मम वीर्य संविदो गृणन्ति हृत्कर्ण रसायन कथा तज्जोशनाद पवर्ग वर्तमनी श्रद्धा रतिर भक्तिर अनुक्रमिष्यति। सताम प्रसंगे, जब हम सत लोगों का अर्थात साधु संग करते हैं, साधु संग सर्व शास्त्र को लव मात्र, साधु संग सर्व सिद्धि हुए, साधु संग करते रहेंगे और क्या करेंगे उस संग में, मम वीर्य संविदो, भगवान की दिव्य लीलाओं का श्रवण करेंगे, स्मरण करेंगे अपने कर्णों से, तज्जोशनाद अपवर्ग वर्तमनी श्रद्धा रतिर और भक्ति, फेथ अटैचमेंट और डिवोशन, तीनों बढ़ता ही चला जाएगा क्रमिक क्रम। तो हमें भी यही प्रयास करना है कि हम अपना फेथ अटेंशन ध्यानपूर्वक साधुओं का संग करें, सेवा करें, भागवत श्रवण करें, ध्यान पूर्वक जप करें, भगवान से याचना करें। प्रेयर्स का बहुत मीनिंग है, प्रेयर्स का बहुत मीनिंग आगे जाके हम देखते हैं। इसमें आता है नरसिंहदेव बोलते हैं प्रहलाद महाराज को, अरे जो तुम्हारी इस प्रार्थनाओं को दोहराता है वो मुझे बहुत प्रिय है। प्रार्थनाओं को दोहराना ही है हमें, कुंती महारानी की प्रार्थना है, गजेंद्र की प्रार्थना है, नरसिंह प्रहलाद महाराज की प्रार्थना है, बहुत सारी प्रार्थनाएं हैं भगवान में, उनको दोहराना है, वैष्णव भजन, और सबसे अनमोल प्रार्थना जो श्री प्रभुपाद श्री चैतन्य महाप्रभु ने हमें दी, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। बस यही हमारा जीवन है, यही हमारा प्राण धन है, यही हमारा सब कुछ है। जितना हम इसमें इन्वेस्ट करेंगे उतना ही हमारा ही भला होगा। और ये सारी चीज़ें मैं अपने शुद्धिकरण के लिए, ताकि अपना मैं ये अच्छे से फॉलो कर सकूँ, ये सब के लिए मैं आपके चरण कमलों में याचना करता हूँ, प्रार्थना करता हूँ या आप मुझे आशीर्वाद दें कि मैं जो बोल रहा हूँ उसको अपने जीवन में पालन भी कर सकूं। धन्यवाद, आपने अपना कीमती समय दिया, 9:15 मैं समय से मैंने सोचा कि यहीं पे विराम करते हैं। किसी के कुछ प्रश्न टीका टिप्पणी हो तो प्लीज़, कुछ करेक्शन, कुछ मैंने अपनी रियलाइजेशन से ज़्यादा बोल दिया, सब कुछ ही ज़्यादा बोल दिया। बोलते हैं तो बहुत आसान है, तोते की तरह बोल देते हैं, लेकिन कुछ मैंने गलत बोल दिया हो तो प्लीज़ मुझे क्षमा कर दीजिए, अपना पुत्र भाई बंधु समझ के। और अगर कुछ भी आपको इसमें अच्छा लगा तो ये तो सब गुरुजनों की कृपा है, इसमें हमारा कुछ नहीं है, हम तो बस वहाँ से उठा के यहाँ पे दोहरा दिए। हरे कृष्ण, प्लीज़। हरे कृष्ण जी, थैंक यू सो मच, इट वाज सो नेक्टेरियन, ब्यूटीफुल पावर पॉइंट, सच नाइस पिक्चर्स, एवरीथिंग यू स्पोक यू डिड was full of devotion. So very grateful to you, Prabhu. Very inspiring. Thank you very much. So devotees, please, you have few minutes for questions. So quickly, whoever has questions can ask their questions. Prabhuji, I have a question. Can I ask Prabhuji? Anji, puchhe, please. Prabhuji, aapne jaise kaha, material world is a reflection of spiritual world. Thank you, Prabhuji. ऊपर क्या होती है, जो मेन लीफी पार्ट ब्रांचेस, और नीचे क्या होता है, रूट। लेकिन उल्टा कर देंगे क्या होता है, ब्रांचेस जाएंगी नीचे और रूट हो जाएगी ऊपर। तो ऊर्ध्व मूलो अधो शाखा, शाखा हो गई नीचे। तो ये मटेरियल वर्ल्ड है। स्पिरिचुअल वर्ल्ड में टॉप मोस्ट क्या है, प्रेमा पुमार्थो महान। परवर्टेड रिफ्लेक्शन क्या बन जाता है मटेरियल वर्ल्ड में, लस्ट बन जाता है। सब लोग
काम के वशीभूत होके कामांध होके भागते रहते हैं। स्पिरिचुअल वर्ल्ड में सबसे ऊपर है सेवा, लेकिन मटेरियल वर्ल्ड में सबसे नीचे, कोई किसी का दास नहीं बनना चाहता, सब बॉस बनना चाहते हैं। तो इसलिए इसको परवर्टेड रिफ्लेक्शन कहा जाता है, सब कुछ उल्टा होता है। स्पिरिचुअल वर्ल्ड में हाईएस्ट है सेवा, दास दास दासानुदास, मटेरियल वर्ल्ड में बॉस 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 अनुबॉस, सबके बॉस बनना चाहते हैं। तो ये ब्रीफ में है परवर्टेड रिफ्लेक्शन। हरे कृष्ण। और किसी के कुछ टीका टिप्पणी प्रश्न, जिससे इससे पहले हम की भूत पे चले। कोई और कुछ कुछ करेक्शंस कुछ भी, प्रभु जी आप कुछ बोलना चाहते हैं? प्रभु जी वेरी वेरी नाइस प्रेजेंटेशन। जस्ट अ क्विक थिंग, डिड यू did you have this presentation from before? Nahi Prabhuji, aaj I collected just in one way. So Prabhuji prepared all this in one day. Wow, Prabhuji, thank you so much. Amazing, very very inspiring. Okay, any other